अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। दोस्तों मैं भी ठीक हूँ। तो 125 बाइक के ऊपर ये एक और वीडियो मैं बना रहा हूँ क्योंकि मेरी बाइक में एक मसला आया कि जब मैं स्पीड के साथ जा रहा होता हूँ तो एकदम से मिसिंग आ जाती है। एक झटका से लेती है थोड़ा सा पीछे और फिर आगे फिर सही चलने लग जाती है। जब मैं रेस देता हूँ तो इसकी जो साउंड है, इसकी जो रेस है वो मुसलसल एक साथ नहीं रहती, फट या इस तरह की आवाज़ करती है तो साउंड नहीं आता था। तो मैंने इसके ऊपर जो है वो काफ़ी ख़र्चा भी किया, क्लच प्लेटें भी डलवाई, लेकिन मिसिंग जो है इसकी नहीं हटी। प्लग भी नया डाल दिया तो जो है वो, लेकिन मसला हल नहीं हुआ। और जो है 1 महीने में 2 बार जो इसका यूनिट है वो भी इसका जल गया और मुझे यूनिट बार बार चेंज करना पड़ा। तो एक मैकेनिक के पास में गया, उस मैकेनिक ने इसका चेक किया, कोयल भी चेक की, सब कुछ चेक किया। उसने कहा आपकी बाइक में एक मसला है जो कि मसला मतलब इतना बड़ा नहीं है, लेकिन इस पे किसी ने तवज्जो नहीं दी। हर कोई इसके ऊपर जो है वो रिंग की तरफ गया या जो है वो क्लच प्लेटों की तरफ गया। ठीक है, तो मसला उसने मुझे दिखाया। उसने बाइक स्टार्ट की और यहाँ से जो वायर है, ये वाली प्लग वायर, ये उसने बाहर निकाल ली। बाहर निकालने के बाद उसने ये कैप हटा दी और ये कैप से जो है मुझे करंट दिखाया। जब मैंने बाइक को स्टार्ट किया तो इसके ऊपर जो करंट था वो कभी कभी ऐसे दरमियान से मिस हो रहा था, पूरी लाइन नहीं थी। एक मोटी सी लाइन होनी चाहिए 125 के लिए, अगर आप चाहते हैं कि आपकी बाइक गर्म ना हो और पेट्रोल कम पिए और इसके जो पिक है वो अच्छा हो। ठीक है, तो यहाँ से जब मैंने देखा तो उसमें जो करंट है वो मिस हो रहा था। तो करंट मिस हो रहा था। मैंने उसको कहा कि भाई अब ये कैसे ठीक होगा। तो उसने कहा कि इसके लिए आपको जो यूनिट है, बाइक का जो यूनिट है वो जेन्युइन लेना पड़ेगा। तो मैंने कहा वो तो अब जेन्युइन इसका किसी ने, क्योंकि मैंने शोरूम से बाइक ली थी, यूज़ में ली थी, 19 मॉडल है ये बाइक। तो मतलब शोरूम वालों ने निकाल लिया, जिसने भी निकाल लिया यूनिट, इसमें ओरिजिनल नहीं लगा हुआ था, 70 का यूनिट लगा हुआ था। बहरहाल उसके पास 100 जो है ना 100 सीसी बाइक का यूनाइटेड का यूनिट पड़ा हुआ था आर्जी तौर पर कराउंड लिफान को उसने लगा दिया, जिससे मसला मेरा थोड़ा सा हल हुआ। तो फिर मैंने होंडा कंपनी से इसका जो जेन्युइन यूनिट है ना वो मैंने मंगवाया। मैंने उनको बताया कि भाई ये 2018 मॉडल बाइक है, 18-19, और इसमें जो है इसका जो मसला है मिसिंग करती है। तो उन्होंने मुझे ये वाला जो यूनिट है ये भेजा, जो कि मैंने ख़ुद ही लगा लिया। ये वायरें तो ऑलरेडी लगी होती हैं, यहाँ से निकाल के ये यूनिट मैंने ख़ुद ही लगा लिया घर पे। ये इसके ऊपर नंबर लिखा हुआ है। ठीक है, तो हर मॉडल का शायद अलग से होता है यूनिट, तो इसलिए उन्होंने मुझसे मॉडल पूछा था। तो ये 1700 रुपये का यूनिट, इसका जो ओरिजिनल है वो 1700 रुपये का इसका यूनिट मुझे मिला है। उसके बाद जाके मेरा मसला हल हुआ। जो क्लच प्लेटों का मसला इसका था नहीं, वो क्लियर हुआ। अभी क्लच प्लेटें इसकी कम हैं, तभी ये इसलिए जो ये भागती नहीं है और ये जो है मतलब आवाज़ ज़्यादा करती है। लेकिन मसला ये करंट का था, करंट पूरा नहीं आ रहा था। जैसे ही मैंने ये यूनिट डाला, अब अल्हम्दुलिल्लाह जो है 110 तक मेरी बाइक जाती है ईज़िली। कोई वाइब्रेशन नहीं है, कोई मिसिंग नहीं है, और इसका जो साउंड है वो पहले से काफ़ी बेहतर हो गया है। और इसका साउंड अब फटता नहीं है और आवाज़ इसकी जो है वो मुसलसल आती रहती है, इस दरमियान में आवाज़ इसकी कट नहीं होती। तो इस पे अगर आपकी बाइक के साथ ये मसला हो रहा है तो आपकी बाइक के साथ भी ये मसला हो रहा है, और आपके जो बाइक का जो यूनिट है वो आप चेक करें। आपके बाइक में 70 का यूनिट तो नहीं लगा हुआ, 70 का यूनिट छोटा सा होगा। और अगर आप बाइक आपकी जो है वो बार बार यूनिट ख़राब कर रही है तो आप होंडा वालों से जेन्युइन यूनिट लगवाएं या किसी जो है ओरिजिनल जो है मैकेनिक से ओरिजिनल यूनिट लें और वो लगाएं। 1700-1800 रुपये का ये अलबत्ता न्यू मिल जाता है। अगर आप किससे लेंगे तो मतलब हो सकता है 1000-1200 में भी यूज़ में मिल जाए, लेकिन आप लाजमी लगाएं। इससे ये होगा कि आपकी जो पेट्रोल की एवरेज है वो भी अच्छी आएगी और बाइक की पिक जो है वो बढ़ जाएगी। और सबसे जो बड़ी बात है कि आपको ये मिसिंग नहीं देगी और बार बार यूनिट फ्लश नहीं होगा, रास्ते में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी और आप जो है अपने मंजिल पहुंचेंगे। और इसका साउंड सिस्टम जो है वो भी बहुत अच्छा हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ गई। अगर आ गई तो प्लीज़ लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिए अपना ख्याल। अल्लाह हाफिज़।